ये जानवर भी पक्षियों की तरह उड़ते हैं। फ्लाइंग स्क्विरल यानी उड़ने वाली गिलहरी, ये पेड़ों पर ग्लाइड करती है। फ्लाइंग स्क्विड एक मछली है जो पानी में तैर भी सकती है और हवा में उड़ भी सकती है। फ्लाइंग स्नैक करीब 4 फीट लंबे होते हैं। ये इंडोनेशिया और पश्चिमी भारत में पाए जाते हैं। ये लंबी जंप करते हैं। कोलुगो दिखने में चमगादड़ जैसे लगते हैं। ये प्रजाति भी हवा में उड़ सकते हैं। फ्लाइंग फ्रॉग मेंढकों की उड़ने वाली प्रजाति है। ये अक्सर पेड़ पर रहते हैं। ये मलेशियाई और बोर्नियन जंगलों में पाए जाते हैं।